आयुर्वेद के अनुसार हर टेस्ट में बेसिकली 2 मेन एलिमेंट्स होते हैं और ये एलिमेंट्स हमारे वात पित्त कफ को इफ़ेक्ट करते हैं। जैसे स्वीट टेस्ट में अर्थ एंड वाटर एलिमेंट होता है और कफ दोष में अर्थ एंड वाटर एलिमेंट इंक्रीज हो जाता है। तो अगर हम मधुर या स्वीट टेस्ट ज़्यादा खाएंगे तो वो कफ को बढ़ाएगा। इसीलिए कहते हैं कि मीठा नहीं खाना चाहिए। और पुंजेंट, बिटर और एस्ट्रिंजेंट टेस्ट जो कि ऑपोजिट टेस्ट है वह खाना चाहिए। इसे आप बुक में डिटेल में पढ़िए। बैलेंसिंग फूड बॉडी एंड माइंड विथ आयुर्वेद बाय डॉक्टर ज्योत्सना निगम बुक को ऑर्डर करिए जो अमेज़ॉन पर अवेलेबल है